तो अब बताइए कि आपका जीवन का सबसे बड़ा मकसद क्या है? देखो जी, मकसद तो हमारा एक ही है और वो सबको पता है क्या है हमारा मकसद। सलमान खान मारना है जी, तब हम बनेंगे गैंगस्टर। पता ना कौन, मैं तो मेरा फोन भी नहीं था, पता नहीं। चटनी पंजाबी नहीं फसनी तेरे तो एक कुड़ी है हरामी नहीं फसनी किसे तो